السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين وقاري خيش حيرانم مغسني يا رسول الله پریشانم پریشانم مغسني يا رسول الله شہابِ کس نوازی کن طبیبہ چارہ سازی کن مریض درد عصیانم مغسنی یا رسول اللہ غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمہ مدد. آئیے ہم اور آپ سب سے پہلے اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت ارواح نافدہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں درود پاک کی نظریں پیش کرنے پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد طب القلوب و دوائیہا و عافیت الابدان و شفائیہا و نور الابصار و ضیائیہا و علی آلہ و صحبہ و بارک وسلم. گزشتہ جمعے کو سیدہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کہ مہر کے تعلق سے میں نے عرض کیا تھا کہ آپ کا مہر جو ہے 400 مثقال چاندی یعنی 150 تولہ چاندی جو ہے مقرر کیا گیا تھا. حضرت علی نے 150 تولہ چاندی جو ہے سیدہ کائنات حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو بطور مہر ادا کیا. اور یہ بھی میں نے عرض کیا تھا کہ اس زمانے میں جو ولیمہ ہوا کرتا تھا وہ بہت سادگی کے ساتھ ہوا کرتا تھا. سب سے بہترین ولیمہ حضور نے جو کیا وہ یہ تھا کہ ایک بکری ذبح کی گئی اور روٹی کے ساتھ اس کا گوشت صحابہ کرام نے کھایا. تو یہ ولیمہ انتہائی سادگی سے ہوتا تھا. اور ولیمے میں شرکت کے تعلق سے میں نے حکم بیان کیا تھا کہ ولیمے میں اگر غیر شرعی امور نہ ہوں تو ولیمے میں شرکت کرنا سنت موقعہ ہے، ضروری ہے. لیکن خود ولیمہ کرنا کیا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں اس بات کی تصریح فرمائی، اس بات کی وضاحت فرمائی کہ ولیمہ جو ہے یہ سنت مستحبہ ہے، یعنی اگر کوئی شخص ولیمہ نہ کرے تو گنہگار نہیں ہوگا. لوگ جو ہے بہت زیادہ خرچ کرتے ہیں، اسراف کرتے ہیں ولیمے میں، جبکہ ولیمے کی شرعی حیثیت یہ جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی کہ ولیمہ جو ہے سنت مستحبہ ہے اور اس کا تارک گنہگار نہیں ہے. کوئی شخص اگر اس کو ترک کر دے کسی وجہ سے، کسی مجبوری سے، ولیمہ نہ کرے تو گنہگار نہیں ہوگا. تو ظاہر سی بات ہے جب ولیمہ جو ہے ضروری نہیں ہے تو جو لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو اس میں جو دعوت ہوتی ہے وہ کیوں کر ضروری ہوگی؟ جبکہ ولیمے کے تعلق سے تو حضور نے حکم دیا کہ ولیمہ کرو اگرچہ ایک بکری ذبح کرو. تو ولیمے کے تعلق سے تو حکم موجود ہے تو وہ ضروری نہیں ہے. تو اس کے باوجود جو لڑکی کی شادی میں دعوت تعام کی جاتی ہے وہ کیوں کر ضروری ہوگی؟ تو ان باتوں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، ان روایتوں سے، کہ ہمیں جو ہے شادی بیاہ کے اندر بہت سارے فضول جو خرچے ہیں ان کو کم کرنا چاہیے. شادی بیاہ کے اندر جو ہے سادگی کو اپنانا چاہیے. اور حضور علیہ الصلات و تسلیم کا جو اسوہ حسنہ تھا اور جو آپ کی صاحبزادی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو طرز عمل تھا اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے اور اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنی چاہیے۔ تو مہر تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 400 مثقال چاندی تھی، اور حضور کی جو ازواج تھیں، حضور کی جو زوجہ تھیں، 11 ازواج مطہرات تھیں۔ اعلیٰ حضرت نے لکھا کہ اکثر کا جو مہر تھا وہ 500 درہم تھا۔ حضور کی ازواج کا مہر، اکثر ازواج کا مہر 500 درہم یہ مقرر کیا گیا تھا۔ اور مہر مقرر کرنے میں کوئی جو ہے عقل مقدار تو متعین ہے کہ کم سے کم 10 درہم جو ہے یہ مہر کی مقدار ہونی چاہیے۔ تقریباً 3 تولہ چاندی سے کچھ زیادہ جو ہے یہ رقم بنتی ہے، کم سے کم جو مہر کی مقدار ہے 3 تولہ چاندی جتنی کی بھی آ جائے تو وہ مقدار کم سے کم مہر میں مقرر کی جائے گی۔ زیادہ سے زیادہ مہر مقرر کرنے کی کوئی حد نہیں ہے، یہاں تک کہ اگر کوئی کروڑوں اربوں روپیہ بطور مہر جو ہے عورت کا مقرر کرے تو ایسا کرنا جائز ہے، اور اس کی اجازت قرآن عظیم نے عطا فرمائی ہے۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 20 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، آیت کریمہ کا ترجمہ اور مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ تم نے عورتوں کو جو ڈھیروں مال دیا تم اسے واپس نہ لو، یعنی مہر کے طور پر تم نے عورتوں کو جو مال دے دیا، اب تم دوسرا نکاح کرنا چاہتے ہو، دوسری شادی کرنا چاہتے ہو، تو دوسری شادی کی تم کو اجازت ہے، تم اپنی پہلی بیوی کو طلاق اگر دیتے ہو تو طلاق دینے کے بعد تم دوسرا نکاح کر سکتے ہو، لیکن جس بیوی کو تم نے طلاق دیا ہے اس کو مہر کے اندر اگر تم نے ڈھیروں روپیہ ڈھیروں مال دیا ہے تو تم جو ہے اس مال کو واپس نہیں لے سکتے، تم اس مال کو واپس نہ لو۔ قرآن عظیم نے اس کی ممانعت فرمائی کہ بطور مہر جو عورت کو تم نے مال دے دیا ہے اس مال کو تم واپس نہیں لے سکتے۔ اب اس آیت کریمہ میں قنطار کا لفظ استعمال کیا گیا ہے۔ قنطار کے معنی میں مفسرین کرام کا اختلاف ہے۔ بعض مفسرین کرام نے فرمایا کہ قنطار 12,000 کو کہتے ہیں، بعض مفسرین نے کہا کہ قنطار یعنی کتنا مال جو ڈھیر مال کہلائے گا، زیادہ مال کہلائے گا، وہ کتنا مال ہوگا تو قنطار کے زمرے میں آئے گا۔ تو اس کی تشریح کرتے ہوئے، اس کی وضاحت کرتے ہوئے مفسرین کرام نے فرمایا کہ ایک بیل کی کھال کے اندر جتنا سونا بھر دیا جائے تو جتنا سونا جو ہے ایک بیل کو ذبح کرنے کے بعد، اس کی کھال اتارنے کے بعد اس میں جو سونا سمائے گا وہ قنطار ہے۔ بعض مفسرین کرام نے کہا کہ 70,000 مثقال جو ہے وہ قنطار ہے، یعنی ڈھیروں مال، لیکن اکثر علماء فرماتے ہیں کہ قنطار سے مراد جو ہے بہت زیادہ مال ہے۔ تو اعلیٰ حضرت سے سوال ہوا تو اعلیٰ حضرت نے جواب دیا کہ مہر کی عقل مقدار تو متعین ہے کہ 10 درہم عورت کو مہر دینا ضروری ہے، لیکن اس کی زیادہ مقدار جو ہے وہ اس کی کوئی حد نہیں ہے، کتنا زیادہ جتنا زیادہ آدمی باندھنا چاہے، یہاں تک کہ اگر کوئی مفلس آدمی ہو، غریب آدمی ہو، اس کی حیثیت نہیں ہے، اس کے باوجود اگر جو ہے وہ زیادہ مہر باندھتا ہے تو اسے باندھنے کی اجازت ہے۔ اعلیٰ حضرت نے فتاوی رضویہ میں لکھا کہ ایک صحابی رسول مفلس تھے، غریب تھے، ان کا جب نکاح ہوا تو لڑکی والوں نے بہت زیادہ مہر کا مطالبہ کیا کہ آپ اتنا مہر جو ہے ہماری لڑکی کو دیں، تو وہ مہر جو ہے ان کی حیثیت سے بہت زیادہ تھا، ان کی حالت معاشی حالت ایسی نہیں تھی کہ اتنی بڑی مقدار میں مہر آپ لڑکی کو دے سکتے، لیکن آپ نے قبول فرما لیا۔ صحابی رسول نے کہا کہ ٹھیک ہے میں اتنا مہر دوں گا، اور کہا کہ اللہ اور اس کے رسول میری مدد فرمائیں گے،
यानी मैंने जो महर मेरी बेसात से ज़्यादा जो मुतायन किया है इसकी अदायगी में अल्लाह और उसके रसूल मेरी मदद करेंगे। आला हज़रत ने लिखा कि ऐसा ही हुआ, यानी अल्लाह ताला ने ऐसे असबाब पैदा फरमा दिए कि वो सहाबी रसूल गरीब होने के बावजूद, मुफलिस होने के बावजूद, अल्लाह ने उनको इतना माल अता फरमाया कि उन्होंने जो ज़्यादा महर अपनी जौजा का, अपनी बीवी का मुकर्रर किया था, वो महर जो है आपने अपनी जौजा को अदा कर दिया। तो इससे पता चला कि महर की आज़म मकदार मुतय्यन नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा कितना महर रखा जाएगा इस बात को फिक्स नहीं किया गया है। यहाँ तक कि आला हज़रत ने लिखा कि पूरे ज़माने की दौलत अगर बतौर महर मुतय्यन कर दे, वो पूरी दुनिया की दौलत ये कहे कि मैं अपनी जौजा को बतौर महर देता हूँ, तो वो महर भी मुकर्रर कर सकता है वो। लेकिन शर्त ये है कि तरफ़ैन जो है उसकी अदायगी की नियत रखें, ये नियत हो कि अल्लाह तबारक व ताला मुझको अता करेगा तो मैं ज़रूर जो है ये माल जो मैंने अपनी जौजा को बतौर महर देने का जो है इरादा किया है वो ज़रूर माल मैं अपनी जौजा को दूंगा। यहाँ तक कि एक बड़ा पुरसर वाक़या इस ज़िम्न में मिलता है, सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु का। इससे इस्लामी निज़ाम की अज़मत भी वाज़ह होती है इस वाक़े से, और इस वाक़े को सनद सही के साथ मुहद्दिसीन किराम ने नक़ल फरमाया कि हज़रत सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने में लोग जो है अपनी औरतों का ज़्यादा महर मुकर्रर करने लगे, बहुत ज़्यादा माल जो है औरतों का बतौर महर देने लगे। तो अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु को ये बात नागवार गुजरी कि लोग जो है अपनी हैसियत से बढ़कर जो है महर मुकर्रर कर रहे हैं, गरीब आदमी भी जो है बहुत ज़्यादा महर दे रहा है। तो अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु खुतबा देने के लिए खड़े हुए और आपने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजवाज का जो महर था वो 400 ओकिया चांदी था, और ये बहुत कलील मकदार है, लेकिन मैंने मुशाहिदा किया कि लोग जो है ज़्यादा महर मुकर्रर कर रहे हैं, तो हुजूर अलैहिस्सलात व तस्लीम और उनके सहाबा जो है वो कम महर मुकर्रर किया करते थे। तो मैं जो है आप लोगों को हुक्म देता हूँ कि कोई हुजूर की अजवाज का जो महर 400 उकिया चांदी था उससे ज़्यादा अगर कोई महर मुकर्रर करेगा तो वो महर की रकम, ज़्यादा रकम, एक्स्ट्रा रकम जब्त कर ली जाएगी और बैतुल माल में जमा कर दी जाएगी। अमीरुल मोमिनीन ने कहा कि 400 उकिया चांदी से ज़्यादा जो महर मुकर्रर किया जाएगा उसे जब्त कर लिया जाएगा और जब्त करने के बाद बैतुल माल के अंदर जमा कर दिया जाएगा। जब खुतबा देकर नीचे उतरे, बाज़ रिवायतों में है कि उसी वक्त एक औरत खड़ी हो गई और उसने अर्ज़ किया कि अमीरुल मोमिनीन, क्या किताबुल्लाह पर अमल करना ज़्यादा ज़रूरी है या आपके फरमान पर अमल करना ज़्यादा ज़रूरी है? सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि किताबुल्लाह पर, क़ुरान अज़ीम पर अमल करना ज़्यादा ज़रूरी है, उमर की बात पर अमल करना ज़रूरी नहीं है। तो उस औरत ने इसी आयत करीमा सूरह निसा की 20वीं आयत, जिसमें अल्लाह तबारक व ताला क़िन्तार का लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाता है और फरमाता है कि तुम औरतों को ढेरों माल जो है दो तो उनसे वापस तलब ना करो, उनसे वापस ना मांगो। तो अल्लाह ताला यहाँ पर औरतों को ढेरों माल देने का ज़िक्र कर रहा है। तो जब आपने, उस औरत ने ये आयत करीमा तिलावत की, सैयदना अमीरुल मोमिनीन उमर फ़ारूक आज़म रदी अल्लाह ताला दोबारा जो है मिंबर पर जलवा फरोज हुए, मिंबर पर खड़े हुए और आपने इरशाद फरमाया कि मैंने आप लोगों से ये कहा था कि आप जो है 400 उकिया ज़्यादा से 400 उकिया चांदी से ज़्यादा महर मुकर्रर नहीं कर सकते, मैं अपनी इस बात से रुजू करता हूँ।
अब जो जितना चाहे उतना महर मुकर्रर करे। कुरान अजीम की जब आयत करीमा उनके सामने पेश की गई, फौरन अपनी राय से रुजू फरमा लिया। कुरान की आयत सुनने के बाद जो उनका मौकिफ़ था उस मौकिफ़ को फौरन तर्क कर दिया, और नाराज़ नहीं उस औरत पर कि मैं खलीफा वक्त हूँ और मैंने जो फरमान जारी किया है उसकी मुखालफत में एक आम औरत खड़े होकर मुझे दर्श दे रही है, मुझे सिखा रही है, मुझे बता रही है, इस बात पर नाराज़ नहीं हुए। बल्कि आपने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला, ए अल्लाह, ए करीम, उम्र से ज़्यादा हर आदमी फ़कीह है, यहाँ तक के पर्दादार औरतें भी उम्र से ज़्यादा इल्म फ़िक्र रखने वाली हैं, दीन की समझ रखने वाली हैं। उम्र से ज़्यादा, उम्र सबसे कम जो है दीन की समझ रखता, ये बतौर आजिज़ी फरमाया, बतौर इनकसारी फरमाया कि उम्र सबसे कम दीन की समझ रखता है, उम्र से ज़्यादा सारे लोग दीन की समझ रखते हैं। और फरमाया कि यहाँ तक के पर्दादार औरतें जो हैं वो भी उम्र से ज़्यादा दीन की समझ रखने वाली हैं। तो इस वाक़े से भी उलमा ने इस्तदलाल किया कि महर की आज़म मकदार कोई मुतय्यन नहीं है, और ये जो महर का माल है ये माल भी जो है बड़ा बरकत वाला माल है। महर से मिलने वाली रकम बड़ी बरकत वाली रकम है, इसलिए अगर किसी की शादी अभी होने वाली है तो उसे इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि उसकी ज़ौजा का जो महर है वो महफूज रहे। इसलिए कि उलमा ने लाइलाज अमराज की शिफा के लिए जिन चीज़ों को जमा किया है उनमें एक औरत का महर भी है। आला हज़रत ने फ़तावा रज़विया में लिखा और फरमाया कि इस हदीस को उलमा ने सनद हसन के साथ रिवायत किया कि अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली अल मुर्तज़ा रदी अल्लाह तआला के सामने किसी बीमार शख्स का ज़िक्र हुआ तो आपने इरशाद फरमाया कि उस शख्स की बीमारी के लिए क़ुरान की कुछ आयतें एक रिकाबी पर लिखी जाएं, एक तश्तरी पर लिखी जाएं। और आला हज़रत ने आगे वजाहत फरमाई कि बेहतर ये है कि सूरह फातिहा रिकाबी पर लिखी जाए, या आयत शिफा जो सात आयतें हैं जिनमें शिफा का लफ्ज़ आया है उन आयतों को रिकाबी पर लिखा जाए, चीनी की प्लेट पर ज़ाफ़रान से लिखा जाए, और उसे जो है बारिश के पानी से धुल दिया जाए, उस रिकाबी को बारिश के पानी से। आला हज़रत ने यह भी लिखा कि अगर बारिश का पानी मैसर ना हो तो जो जारी दरिया है, जो रवा दरिया है, जो बहता दरिया है, उस दरिये के पानी से उस रिकाबी को धो लिया जाए। और औरत का महर, औरत के महर की रकम से एक दिरहम उसकी मर्ज़ी के साथ, उसकी राज़ी और ख़ुशी, रज़ामंदी और ख़ुशी के साथ वो शख्स जो है उससे एक दिरहम ले ले, अपनी औरत से महर की रकम का एक दिरहम ले ले, और उस दिरहम से शहद ख़रीदे, और वो जो पानी जिसको उसने बारिश के उस तश्तरी को जो उसने बारिश के पानी या दरिया के पानी से धोया था उस पानी के अंदर वो शहद मिला दे। अब हुआ क्या, तश्तरी के ऊपर आयत शिफा लिखी गई या सूरह फातिहा लिखी गई, उसको धोया गया, किससे धोया गया, बारिश के पानी से या जारी दरिया के पानी से। उस पानी को जमा करके एक बर्तन में रखा गया और उस बर्तन के अंदर महर की रकम से जो औरत ने अपनी राज़ी और ख़ुशी के साथ शौहर को दी है उस रकम से शहद ख़रीदा गया, और वो शहद उस पानी में मिला दिया गया, और वो पानी जो है जो मरीज़ है, जो बीमार है, उसको पिलाया जाए। हज़रत अली रदी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाते हैं कि उसकी बरकत से उसको शिफा हो जाएगी, क्योंकि कुरान अजीम ने महर की रकम के ताल्लुक से इरशाद फरमाया। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है कि महर की वो रकम जो औरतें तुम्हें ख़ुशी से दें,
अपनी रज़ा से दें, अपनी मर्ज़ी से दें, तुम उस रकम को खुशी खुशी खाओ, उस रकम को खुशी खुशी इस्तेमाल करो। तो यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल करने के लिए अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि उस रकम को तुम खुशी खुशी इस्तेमाल करो। जो रकम औरतें तुमको अपनी मर्ज़ी से महर की दें तो ये बरकत वाली रकम है, ये महर जो है ये बरकत वाला पैसा है, ये बरकत वाला माल है। इसलिए जिनकी शादी नहीं हुई है या होने वाली है तो उन्हें चाहिए कि वो उस महर की रकम को जो है अपनी जौजा से कहें कि संभाल के रखें, और जब कोई बीमार हो जाए तो उसमें से थोड़ी सी रकम जो है बीमार की शिफायाबी के लिए इस्तेमाल की जाए। तो इस तरह से जो है उसको अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के फैज़ान से उसे जो शिफा मिल जाएगी। तो हाज़रीन मोहतरम, बात कहाँ से कहाँ चली गई। मैंने सैयदाए कायनात हज़रत सैयदा फ़ातिमत-उज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के फ़ज़ाइल और कमालात और आपकी सीरत तय्यबा के हवाले से बात करनी है कि आपका महर 150 तोला चांदी था, और उसके बाद आप हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के क़ुर्ब में जो मकान था वहाँ पर आपने सुकूनत इख्तियार की, और आपकी जो ज़िंदगी थी ज़ाती ज़िंदगी बड़ी मशक्क़त भरी ज़िंदगी थी, बड़ी तकलीफ़ भरी ज़िंदगी थी। आप जो है चक्की पीसती थी, घर का सारा काम करती थी। चक्की पीसने की वजह से हज़रत सैयदाए कायनात के हाथों पर छाले पड़ गए थे, और जो है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला जो है कुएँ से पानी भर कर लाते थे, तो वो बहुत मशक्क़त भरा काम था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कुएँ से पानी भरने की वजह से मेरे सीने में दर्द होने लगा। तो मैंने हज़रत सैयदा से कहा, हज़रत अली फरमाते हैं कि मैंने हज़रत सैयदा से कहा कि तुम अपने बाबा जान से कहो कि उनके पास ग़ुलाम आए हैं, कोई ग़ुलाम खुद ब खिदमत के लिए हमको भी हुजूर अता कर दें ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए। जो काम, जो मशक्क़त हम लोगों को उठानी पड़ रही है उसमें कुछ आसानी हो जाए। हज़रत सैयदा फ़ातिमत-उज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है हुजूर की बारगाह में हाज़िर होती हैं, लेकिन शर्म हया की वजह से हुजूर की बारगाह में ये अरीज़ा पेश नहीं कर पाती कि या रसूलल्लाह हमको एक ग़ुलाम अता कर दीजिए, और मुलाकात करके रुख्सत हो जाती हैं। हज़रत अली ने पूछा कि क्या हुआ, अर्ज़ करने लगी कि मैं जो है शर्म हया की वजह से कुछ नहीं कह सकी। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ख़ुद हुज़ूर की बारगाह में हाज़िर होते हैं, अर्ज़ करते हैं कि या रसूलल्लाह आपकी लाडली शहज़ादी सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का हाल ये हो गया है कि चक्की पीस पीस के उनके हाथों में छाले पड़ गए हैं, और कुएं से पानी निकाल निकाल कर मेरा सीना जो है दुखने लगा है। हुजूर आपकी खिदमत में ग़ुलाम आए हैं, आप एक ग़ुलाम हम लोगों को दे दें ताकि जो काम में दुश्वारी है उसमें आसानी हो जाए, कामों में जो दुश्वारी हो रही है, तकलीफ़ हो रही है, उसमें आसानी हो जाए। हुजूर अलैहिस्सलात व तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि अभी अहले सुफ़ा बाकी हैं। अहले सुफ़ा वो सहाबाए किराम थे जो मस्जिद नबी में एक चबूतरा बना था, जो बहुत गरीब थे, जिनके पास जो है खाने पीने का बिल्कुल सामान नहीं होता था, वो बिल्कुल मुफलिस थे। वो उस चबूतरे पर क़याम करते थे, इल्म दीन सीखते और सिखाते थे, लेकिन उनके पास कुछ भी नहीं था। हुज़ूर अलैहिस्सलात व तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि उनका हक़ बाकी है, मैं पहले उन लोगों को ग़ुलाम दूंगा, उन लोगों को ग़ुलाम देने के बाद अगर कुछ बचता है तो वो तुम्हें मिलेगा, लेकिन कोई ग़ुलाम बचा नहीं। और इस तरह से हज़रत सैयदा फ़ातिमत-उज़्ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है वापस आए हुज़ूर की बारगाह से, और जब वापस आकर अपने मकान में आ गए, रात का वक्त हुआ, हुज़ूर अलैहिस्सलात व तस्लीम हज़रत सैयदा के काशाने में तशरीफ़ ले गए, और आपने इरशाद फरमाया कि ऐ फातिमा, ऐ अली, तुमने मुझसे ग़ुलाम तलब किया था, सारे ग़ुलाम जो है अहले सुफ़ा में तकसीम कर दिए गए, और कोई ग़ुलाम बाकी नहीं बचा है जो मैं तुम लोगों को दे दूँ, मैं तुम्हें उससे बेहतर चीज़ न बताऊँ। तो अर्ज़ करने लगी, या रसूलल्लाह उससे बेहतर चीज़ क्या होगी, आप ज़रूर बताएं। तो हुज़ूर अलैहिस्सलात व तस्लीम ने इरशाद फरमाया कि हर नमाज के बाद 10 दफ़ा सुभानअल्लाह,
10 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह, 10 दफ़ा अल्लाह अकबर पढ़ना। हमारे यहाँ रिवाज ये है कि 33 दफ़ा सुबहानअल्लाह पढ़ते हैं नमाज के बाद, 33 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते हैं और 34 दफ़ा अल्लाह अकबर पढ़ते हैं। तो इस तरह से ये 100 की तादाद पूरी हो जाती है। लेकिन जो रिवायतों के अल्फाज हैं, मुख्तलिफ रिवायतें मुख्तलिफ तुरुक के साथ जो मरवी हैं, वो ये हैं कि हुज़ूर ने हुक्म फरमाया हज़रत अली रदी अल्लाह तआला को, हज़रत सैयदा फ़ातिमा को, कि हर नमाज के बाद 10 दफ़ा सुबहान अल्लाह पढ़ें, 10 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ें, 10 दफ़ा अल्लाह अकबर पढ़ें। और सरकार ने यह फरमाया कि जब तुम सोने के लिए जाओ, बिस्तर पर लेटो, तो उस वक्त तुम 33 दफ़ा सुबहान अल्लाह पढ़ो, 33 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो और 34 दफ़ा अल्लाह अकबर पढ़ो। तो ये 33 और 34 की तादाद है। ये हदीस पाक में सोते वक्त ज़िक्र की गई है। मुझे नहीं मालूम कि किसी और हदीस में नमाज के बाद ये तादाद ज़िक्र की गई हो। मुमकिन है किसी हदीस में ये तादाद नमाज के बाद भी ज़िक्र की गई हो, लेकिन जो रिवायतें मेरी नज़र से गुजरी है वो ये हैं कि ये जो 33 और 34 की तादाद है, ये सरकार ने हज़रत अली को, हज़रत फ़ातिमा को सोते वक्त इरशाद फरमाया कि तुम सोते वक्त इन तस्बीह को पढ़ लिया करो। तो यह है तस्बीह फ़ातिमा, इसका नाम तस्बीह फ़ातिमा है। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि इससे अफजल कोई तस्बीह हो ही नहीं सकती, इसलिए कि यह तस्बीह हुज़ूर अलैहिस्सलात व तस्लीम ने हज़रत सैयदाए कायनात, हज़रत सैयदा फ़ातिमतुज़्ज़हरा रदी अल्लाह तआला अन्हा को और बाबुल इल्म हज़रत सैयदना अली रदी अल्लाह तआला अन्हु को अता फ़रमाई, अपनी सबसे चहीती साहबजादी को अता फ़रमाई। इसीलिए जब हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु से इराकियों ने पूछा, जब ये रिवायत आपने बयान की अहले इराक के सामने, तो इराकियों ने आपसे सवाल किया, अमीरुल मोमिनीन आपने ये बयान किया हज़रत अली ने कि जब से हुज़ूर अलैहिस्सलात व तस्लीम ने ये तस्बीहात मुझको बयान फरमाई हैं, मुझसे ज़िक्र की हैं, मैंने कभी इन तस्बीहों को तर्क नहीं किया, कभी इनको पढ़ना छोड़ा नहीं। तो अहले इराक बहुत शरारती, उनमें से एक शख्स खड़ा हो गया, उसने कहा कि अमीरुल मोमिनीन, क्या सुफीन की रात में भी आपने इन तस्बीहात को तर्क नहीं किया था? जंग सुफीन हुई थी सहाबा के दरमियान, बड़ी सख्त जंग हुई थी, बहुत सारे सहाबाए किराम उस जंग के अंदर शहीद हुए थे, हज़रत अमीर माविया हज़रत अली रदी अल्लाह तआला के दरमियान जो जंग हुई थी, दो जंग हुई थी, एक जंग जमल और एक जंग सुफीन हुई थी। तो जंग सुफीन बहुत शदीद जंग थी जिसमें मुसलमान आपस में ही टकराए और बहुत सारे मुसलमान उसमें शहीद हुए। तो इराकी ने सवाल किया कि अमीरुल मोमिनीन, ऐसी सख्त रात कि जबकि जंग का मुआरका गरम था, मुसलमान आपस में ही एक दूसरे से क़िताल कर रहे थे, क्या उस रात भी आपने इस तस्बीह का विर्द किया था? तो हज़रत अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फ़ारूक, सैयदना अली रदी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला तुमको हलाक फरमाए, मैंने उस रात भी इस तस्बीह को तर्क नहीं किया। ऐसी शदीद रात थी कि इंसान का दिमाग काम नहीं करे, लेकिन फरमाते कि ऐसी शदीद रात भी मैंने इस तस्बीह को तर्क नहीं किया। तो आप अंदाज़ा फरमाएं, तस्बीह फ़ातिमा बज़ाहिर कितना आसान काम है, बड़ी आसानी के साथ उस पर अमल किया जा सकता है। 10 दफ़ा सुभान अल्लाह पढ़ने, 10 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने, 10 दफ़ा अल्लाह अकबर पढ़ने, सोते वक्त जो है 33 दफ़ा सुभान अल्लाह पढ़ने, 33 दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने, 34 दफ़ा अल्लाह अकबर पढ़ने। बाज़ उलमा ने फरमाया कि इसकी बरकत से जो सारी थकन है, जो सारी जो है तकलीफ़ है, वो दूर हो जाएगी। इसलिए कि थकन दूर करने के लिए, मशक्क़त दूर करने के लिए हज़रत सैयदा हज़रत अली रदी अल्लाह तआला हुज़ूर की बारगाह में हाजिर हो, ग़ुलाम मांगा था, तो हुज़ूर ने फरमाया कि इससे बेहतर चीज़ अता ना करूँ, तो इन तस्बीहात की बरकत से इंशाअल्लाह तबारक व तआला जो मेहनत और मशक्क़त है, तकलीफ़ है, वो तकलीफ़ भी दूर हो जाएगी। अल्लाह ताला अपने महबूबों के फैज़ान से हम सबको माला माल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।